बारिशों की गीली बूंदें मन को भिगोती जाएं, हाय रे मन को भिगोती जाएं। चोटियों की गोद में कल कल बहती हुई धाराएं, हाय रे बहती हुई धाराएं। सबसे पहले आप सभी बड़ों को मेरा प्यार भरा प्रणाम और छोटों को मेरा ढेर सारा प्यार। मैं पीहू स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने एक नए ब्लॉग में। नए ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है सुबह मॉर्निंग के 9:30 बजे से और मेरे ससुराल बनकोट से, देवभूमि उत्तराखंड के प्यारे से छोटे से बनकोट से। तो कैसे हैं आप सभी? होप करती हूँ सब अच्छे होंगे। मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। तो दोस्तों आज से लग गया है आषाढ़ का महीना, शायद हाँ आषाढ़ का महीना। तो आज संक्रांत कहा जाता है, पहाड़ों में संक्रांत है आज। यहाँ पे आषाढ़ लग गया आज से। तो दोस्तों आज सुबह सुबह यहाँ पे बारिश हो गई है। चौमास का महीना लग गया है तो बारिश का सीजन स्टार्ट हो गया है। तो आप लोगों को मैं मौसम भी दिखाती हूँ। मैंने बच्चों को नाश्ता वास्ता करा दिया है। बच्चों ने नाश्ता वगैरह कर लिया। मैंने इनके लिए आलू पराठे बनाए हैं। मैं बच्चों को नाश्ता करके मैंने रखा है। तो आप लोगों को एक बार प्यार से भरी मीठी बोली कोई भुला ना पाए, हाय रे कोई भुला ना पाए। प्रीत से जुड़ी रीत यहाँ की दिल में घर कर जाए। तो गाइस ऐसा हो रखा है कुछ हमारे गांव का मौसम पहाड़ों में। तो बारिश आई थी कल रात को, बहुत घड़म बड़म चाल वाल बिजली कड़क रही थी, चाल चमक रही थी। तो सुबह सुबह बारिश आ चुकी है और मौसम तो ऐसा हो रखा है स्वेटर पहनने वाला। तो बने रहिए यार मेरे ब्लॉग में गाइस, देखते हैं आज दिन भर क्या क्या होता है। तो मैं आप लोगों से नाश्ता वास्ता करने के बाद मिलती हूँ शॉप पे। थोड़ा काम भी था सुबह से, मैंने काज बटन बनाए थोड़े, तो इसलिए मेरे को टाइम भी लग गया। मैंने लेट ही स्टार्ट किया ब्लॉग। तो आप बने रहिए मेरे साथ, मिलती हूँ आपको थोड़ी देर बाद। तो गाइस मेरे बन चुके हैं टेस्टी से आलू के पराठे। अब खा लेती हूँ मैं। बच्चों ने तो क्योंकि खा लिया है। अंकुल कैसे हो रहे थे? अच्छे हो रहे थे। तो अब मैं भी फटाफट से आलू के पराठे खा लेती हूँ। देवों की भूमि ऐसी जिसमें अनुभव स्वर्ग के जैसा। फिर पहुंच चुकी हूँ अपनी शॉप पे। ये है मेरी प्यारी सी शॉप और यहाँ पे मैं कर रही हूँ अपना, यहाँ पे मैं मशीन पे बैठ रही थी। इसमें एक ब्लाउज़ सिलना था मैंने, फिर मैं कर रही हूँ यहाँ पे अपना काम। ये मैंने एक ब्लाउज़ सिला हुआ है प्यारा सा वोट नेक वाला, इसमें प्रेसिंग करनी है मैंने। और एक ही मैंने प्यारा सा डिज़ाइन वाला ब्लाउज़ सिला हुआ है, मतलब बाजू जो आजकल चले हुए हैं उस टाइप का। और इसमें मैंने लगाने हैं हुक वगैरह, थोड़ी तुरपन करनी है और प्रेसिंग करनी है। तो फटाफट से निपटा लेती हूँ मैं अपना काम, फिर मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी देर बाद। बारिश का मौसम हो रखा है। एक सूट तो मैंने यहाँ पे प्रेस करके रख दी है और 2 ब्लाउज मैंने प्रेस करने एक पीस है, एक में हुक वगैरह लगाने हैं और एक और ब्लाउज सिल लेती हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों से फटाफट से भोले भाले थोड़ी देर बाद आप लोगों से मैं मिलती हूँ। अभी मैं आ चुकी हूँ घर पर और बच्चे खा रहे हैं यहाँ पर फातू खाना। तो अब मैं फटाफट से इनको दाल भात खिला लेती हूँ, फिर आप लोगों से मिलती हूँ। बाहर का व्यू बहुत अच्छा हो रखा है आज, क्योंकि आज मौसम इतनी मस्त वाला हो रखा था। और गीता दी के यहाँ से मैं पुदीना लेके आ रखी हूँ, शाम को बनाऊँगी इसकी चटनी। अभी मन भी नहीं कर रहा है चटनी बनाने का, लाइट भी नहीं है, तो बाद में मिलूँगी। पुनः आपने घर में क्या क्या करा बिट्टू? पढ़ाई। कितना झूठ बोलता है, पढ़ाई करा के गाइस, ये झूठा है, ये बहुत झूठा है। अंकु तो बड़ा ही मास्टर है पढ़ने में ना।
अंकल ने भी थोड़ा सा पढ़ा। दिखा मेरे को, सुना। एक पोएम लर्न करना बोला था मैंने, तो बोला पान खाऊंगे। टीवी से इसको फुर्सत होती है तब ये सुनता। बोलती है मम्मी। करती हूँ ना, बोलती हूँ ना। क्या बोलती हूँ? पढ़ाई करो पढ़ाई करो। और आप कितना कहना मानते हो मेरा? थोड़ा बहुत। कितना झूठ बोलते हैं। कितना पढ़ते हो? बिल्कुल नहीं। तो मैं इन लोगों को फटाफट से खाना खिला देती हूँ, फिर आप लोगों की थोड़ा तुरपन वगैरह करने के लिए 3-4 ब्लाउज लाई हूँ मैं, और वो करना है, उसमें तुरपन भी करना है और काज बनाने हैं। फिर मिल। धूप आ चुकी है, मस्त वाली बढ़िया वाली धूप आ चुकी है। सुबह से इतनी बारिश हो रखी थी, तो मैं आप लोगों को एक बार यहाँ का सुंदर सा बारिश की वजह से देवों की भूमि ऐसी जिसमें अनुभव स्वर्ग के जैसा, जो भी आए छोड़ न पाए, इस मिट्टी में प्यार है ऐसा। तो दोस्तों 1-2 ब्लाउज में बटन लगाने के बाद, काज बनाने के बाद सोई भी नहीं मैं। सर में थोड़ा दर्द जैसा हो रहा है, तो वो करने के बाद अभी मैं आ चुकी हूँ शॉप पे। तो 1-2 ब्लाउजों में मैंने और यहाँ पे काज वगैरह बटन वगैरह बनाने हैं, 1-2 में बना दिए हैं। तो क्या करेगा, इस काम भी इतना ही हो जाता है ना, क्या ही बताऊँ। तो अब मैं फटाफट से यहाँ बाहर से बैठ के काज बटन वगैरह बना लेती हूँ, क्या पता लेने के लिए आ जाए कोई। तो फटाफट से अब अपना काम कर लेते हैं। धूप भी आ रखी है अभी, तो एक बार मैं आपको इधर का धूप दिखा देती हूँ, और फिर फटाफट से यहाँ पे मेरे कपड़े रेडी हैं, तो इनको मैं फिनिशिंग देती हूँ। आँख भी बंद टाइप की हो रही है, नीट टाइप की लग रही है, तो मैं इनको फिनिशिंग दे देती हूँ। उसके बाद आप लोगों 4:30 बज चुका है गाइस। यहाँ सारी दुकानें भी बंद हैं, यहाँ भी बंद है, आगे वाले चौबीन वाले भी बंद है, और आगे से अच्छी सी धूप खिली हुई है। यहाँ पर इनका छत पड़ने की तैयारी हो रही है, पता नहीं कितने दिनों में पड़ जाएगा, अब शायद थोड़े दिनों में। बीम वगैरह ऊपर से डल चुके हैं, और अब बस लोहा वगैरह कसने की तैयारी है इनकी, और फिर इनका छत पड़ जाएगा। तो देखिए आप लोग, यहाँ भी शाम की धूप है, ये प्यारी से, ऐसा लग रहा है सेकने वाली धूप जैसी लग रही है, ऐसा लग रहा है ये वाली धूप सेकी जाए। तो वैसे गर्म हो रहा है, उमस टाइप की हो रही है हल्की फुल्की, लेकिन ठंडा ही है, अच्छा है मौसम। अंदर जाके तो कंबल ओढ़ के सोने का मन कर रहा है। तो अभी मैं फटाफट से अपना काम कर लेती हूँ, यहाँ पर रखा हुआ है, तो मैं फिर आप लोगों से मिलूँगी। तो दोस्तों इसके बाद मैं पहुँच चुकी थी गीता दी के छत पे। गीता दी शायद भैंस का दूध निकाल रहे थे, तो यहीं पे वीडियो इन करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। बाय दोस्तों, गुड नाइट।